नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका BR के इलेक्ट्रॉनिक यूट्यूब चैनल में। तो आज का वीडियो है दोस्तों, ये एक एम्पलीफायर है 800 वाट का स्टूडियो मेकर, देख सकते हैं स्टूडियो मेकर का है। और ये एम्पलीफायर है जो लोकल सिटी से ही आया है, किसी मैकेनिक भाई के पास से ही आया है। तो इस एम्पलीफायर में प्रॉब्लम ये है कि इसमें साउंड नहीं आ रहा बिल्कुल भी। एम्पलीफायर है जो सही से ऑन हो रहा है और वोल्टेज वगैरह भी इसके सभी सही हैं, ठीक है। और जैसे कुछ वॉल्यूम करते हैं अपने तो कोई भी हमिंग वगैरह या सरसराट की आवाज़ नहीं आती बिल्कुल भी। तो एक बार मैं इसको ऑन करके दिखा देता हूँ आपको। ये हमने ऑन किया और वॉल्यूम करते हैं तो कोई भी किसी तरह का साउंड नहीं आता इसमें। तो ऑडियो इनपुट हमने दे रखा है, ऑडियो इनपुट लगा हुआ है और स्पीकर भी कनेक्ट है इसके साथ, ठीक है। तो इसमें कोई भी किसी प्रकार का ऑडियो नहीं आ रहा है, ठीक है। वॉल्यूम कितना ही पूरा करके देख लें अपने, कोई भी किसी तरह की साउंड नहीं आती। तो इसमें प्रॉब्लम है ये, ठीक है। तो ये मैकेनिक भाई ने रिपेयर किया था इसमें, बट कामयाब हुआ नहीं, ऑडियो इसमें नहीं आई बिल्कुल भी। तो हम इसको करेंगे रिपेयर और देखेंगे इसमें क्या फॉल्ट है। जो फॉल्ट होगा उसको रिपेयर करेंगे। और वोल्टेज वगैरह इसके सब सही है, तो हम चेक करेंगे इसके ऑडियो बोर्ड में क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। तो बने रहे वीडियो में। तो ये है दोस्तों इस एम्पलीफायर का ऑडियो बोर्ड, ठीक है। ऑडियो आउटपुट और ऑडियो इनपुट है इसी बोर्ड के अंदर होती है। और इस बोर्ड में लगी है दोस्तों ये 5532 आईसी लगी है, देख सकते हैं। ये हमने आईसी है, इसमें दोनों ही आईसी को नया लगाया है, आईसी बेस लगा के दोनों आईसी को नया लगाया है, ठीक है। तो मैकेनिक भाई ने इसमें आईसी को नया ही लगाया था, दोनों आईसी नए लगाए थे इसके अंदर। बट इसमें आईसी जो लगाया था दोस्तों वो डुप्लीकेट आईसी लगाया था उन्होंने, ठीक है। मैकेनिक भाई ने आईसी तो नया लगा दिया, बट आईसी था जो लोकल कंपनी का था, ब्रांड नहीं था, या यूँ कहें कि डुप्लीकेट आईसी था। ये वाला आईसी देख सकते हैं। अब ये आईसी है जो डुप्लीकेट है, ओरिजिनल आईसी नहीं है, या यूँ कहें अच्छी क्वालिटी की आईसी ये नहीं है, ठीक है। तो हमने दोनों ही आईसी चेंज कर दिया है और दोनों आईसी चेंज करने के बाद में है जो ऑडियो आ गई थी, ठीक है। तो ये दोनों देख सकते हैं आईसी दोनों ही नए हैं, सेम है दोनों आईसी, बट ये डुप्लीकेट आईसी है, ठीक है। तो आप पार्ट्स यूज़ करें, चाहे किसी भी प्रोडक्ट में या सर्किट में, या आप कोई भी पार्ट्स यूज़ कर रहे हो, लगा रहे हो उसमें, तो पार्ट्स है जो ओरिजिनल ही यूज़ करें या फिर अच्छी क्वालिटी का ही यूज़ करें, ठीक है। ये JRC की है, तो JRC की आईसी भी इसमें चल जाती है क्योंकि ये भी अच्छी क्वालिटी में आती है JRC की, ठीक है। तो हमने इसमें JRC भी लगाया है, JRC भी चलती है फर्स्ट क्लास। और NE 5532 जो दूसरी आती है, जो ये वाली हमने लगाई है, ये भी सही से वर्क कर रही है इसके अंदर, ठीक है। तो देख सकते हैं ये है जो अच्छी क्वालिटी में आती है NE 5532 आईसी की। तो इन आईसी पर जो वोल्टेज थे, एक तो 2-3 वोल्टेज आ रहे थे प्लस और माइनस के, पूरी सप्लाई थी जो ड्रॉप हो रही थी आईसी की वजह से। यहाँ देखें इस पर मैकेनिक भाई ने प्रयास किया था बट कामयाब हुआ नहीं। ये देखिए, ये येलो है जो माइनस की है और रेड वाली प्लस की है। यहाँ पे इस पर ट्रैक पे एक प्रिंट पे मार्क किया गया है प्लस माइनस की सप्लाई का। तो दोनों आईसी थी जो वोल्टेज ड्रॉप कर रही थी, ठीक है। तो प्लस और माइनस की 2 वोल्टेज के आसपास सप्लाई आ रही थी, जहाँ 15 वोल्ट आने चाहिए थे, ठीक है। तो ये देखें, ये ड्राइवर बोर्ड है और ड्राइवर बोर्ड में यहाँ पर ये रेजिस्टेंस लगी हुई है, ठीक है। इन रेजिस्टेंस पर आती है जो मॉड्यूल से सप्लाई आती है प्लस और माइनस की, ठीक है। फिर रेजिस्टेंस से आगे 15 वोल्ट के जीनर लगे हैं इसमें, 2 प्लस और माइनस की, दोनों तरफ की प्लस और माइनस की सप्लाई आती है इस मॉड्यूल से। 70-80 वोल्टेज प्लस और माइनस की आती है इस ड्राइवर बोर्ड में, ठीक है। तो यहीं से ही, यहाँ से प्लस और माइनस की सप्लाई को एक 2 वाट की रजिस्टर लगा के और आगे एक 15 वोल्ट के ये जीनर लगे हैं प्लस और माइनस के, ठीक है। तो इसमें एक जीनर भी ख़राब था,
ठीक है। और एक साइड की सप्लाई आ रही थी माइनस की, और वो भी ड्रॉप हो रही थी आईसी की वजह से, ठीक है। एक ये जीनर ख़राब था इसमें माइनस वाला, और प्लस की सप्लाई इस पर आ रही थी 2 वोल्ट के आसपास, ठीक है। तो ये जीनर चेंज करने के बाद में है जो सप्लाई यहाँ से 15 वोल्ट आउट हो रही है, और ऑडियो सर्किट को 15 वोल्ट माइनस के और 15 वोल्ट प्लस के यहाँ से मिल रही है, ठीक है। तो आईसी को निकालने के बाद जो है वोल्टेज एकदम सही हो गए थे, और आईसी को फिर हमने चेंज किया, इसके अंदर ऑडियो सही से आने लग गया है, ठीक है। और ये 7805 लगा है एक 5 वोल्ट की सप्लाई के लिए। तो इसमें एक यूएसबी कार्ड लगा था पहले, शायद वो निकाल दिया गया था, शायद हो सकता है ख़राब हो गया हो। तो ये 7805 इसके लिए है। तो इस तरह के सर्किट का अगर एम्पलीफायर आपके पास आता हो, तो अगर ऑडियो की प्रॉब्लम आ रही हो तो सबसे पहले आप इन आईसीओ के चेक करें, आईसी पर वोल्टेज चेक करें, ठीक है। सभी पिनों पर प्लस और माइनस के तो आते ही हैं, 4 नंबर और 8 नंबर पिन पर सप्लाई आती है 15 वोल्ट की, जो यहाँ से मॉड्यूल से कन्वर्ट होकर 15 वोल्ट में सर्किट को मिलती है, ठीक है। तो अभी हम एक बार इसके वोल्टेज भी आपको चेक करवा देते हैं कि कितने क्या वोल्टेज हैं। अगर ऑडियो की प्रॉब्लम आती है तो आप ऑडियो बोर्ड में चेक करें, ऑडियो बोर्ड में सॉल्यूशन मिल जाएगा, या फिर हो सकता है वॉल्यूम में प्रॉब्लम हो, वॉल्यूम भी ख़राब हो सकता है। तो एक बार हम इसके वोल्टेज चेक करवा देते हैं आपको। तो वोल्टेज वगैरह इसमें सब सही थे, फॉल्ट था जो सिर्फ ऑडियो का ही था। तो सबसे पहले हम चेक करते हैं इसके मॉड्यूल के जो वोल्टेज है। प्लस सप्लाई इसमें आ रही है, देखें 75 वोल्टेज 75 प्लस की आ रही है, और माइनस की भी देख लेते हैं। इतना ही वोल्टेज माइनस का होना चाहिए, लगभग 72 दिखा रहा है। और यहाँ देखें बेस पर आ रहा है इसका 0.3, कलेक्टर पे कोई वोल्टेज नहीं रहेगा। दूसरी साइड माइनस के देखें 0.3 बेस पर, वोल्टेज तो सही है दोनों। अगर प्लस और माइनस की अगर 2-3 वोल्टेज अगर कम ज़्यादा हो तो कोई दिक्कत नहीं आती, चल जाता है, इतना हैवी ये एम्पलीफायर नहीं है। अभी देख लेते हैं इस पर 15 वोल्ट जो माइनस के हैं, ठीक है, और 15 ये प्लस के आ रहे हैं जो ऑडियो बोर्ड में आते हैं, जो ऑडियो आईसी को मिलते हैं 5532 को, ठीक है। तो दोनों सप्लाई ये भी सही है। और अभी चेक कर लेते हैं इसकी ऑडियो, और भी चेक करवा देते हैं आपको। तो लगभग साउंड का अगर फॉल्ट आता है तो इसी बोर्ड में ही आता है, फ्रंट वाला जो पैनल है, ठीक है। अगर वॉइसिंग की अगर प्रॉब्लम आ रही हो, इसमें बेस वोल्टेज आपके सही से नहीं बन रहे हो, तो ड्राइवर बोर्ड के अंदर आपको फॉल्ट मिल जाता है। अभी चेक कर लेते हैं इसका वॉल्यूम कैसे आ रहा है, कैसे नहीं आ रहा। तो आवाज़ सही से आ रहा है, देख सकते हैं ऑडियो आ चुका है एम्पलीफायर में। तो एम्पलीफायर में दोस्तों ऑडियो सही से आ रहा है, वर्क कर रहा है सही से, देख सकते हैं। तो एम्पलीफायर सही से वर्क कर रहा है, देख सकते हैं। एम्पलीफायर दोस्तों सही से वर्क कर रहा है। तो ये वीडियो बनाने का मकसद मेरा यही था कि आप इसमें पार्ट्स यूज़ करते हैं, जैसे एम्पलीफायर, मिक्सर, कोई भी सर्किट में अगर पार्ट्स यूज़ कर रहे हैं, लगा रहे हैं नए वाले, तो पार्ट्स है जो ओरिजिनल या फिर अच्छी क्वालिटी के ही यूज़ करें। मेरा कहने का मतलब तो यही है, ठीक है। आप डुप्लीकेट पार्ट्स लेते हैं तो उसके बाद सर्किट जो है आपका सही से काम नहीं कर पाता, मतलब टाइम वेस्ट ही होता है एक तरह से। तो पार्ट्स आप कोई सा भी यूज़ करें, अच्छी क्वालिटी का या फिर ओरिजिनल पार्ट्स ही यूज़ करें, चाहे कोई भी सर्किट में आप पार्ट्स लगा रहे हो, ठीक है। तो ये एम्पलीफायर हो चुका है दोस्तों रेडी। और वीडियो अच्छी लगी तो दोस्तों लाइक ज़रूर करें, और चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि रिपेयरिंग से रिलेटेड आपको वीडियो देखने को मिलेंगे, कुछ ना कुछ वीडियो से सीखने को ही मिलेगा आपको। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।